हेलो हाय नमस्कार मु संतोष आपको स्वागत करछि पुणे को न्यू व्लॉग रे। तो आज मु अच्छी केओंझर को न्यू पिकनिक स्पॉट रे जार नाम वाला गुंडिचाघाई वाटरफॉल। आ यही जगह मध्य सानघागरा परी बहुत फेमस, बहुत दूर दूर लोक ये आसती पिकनिक बनाया। तो आज ये वीडियो रे आपको मु गुंडिचाघाई फुल टूर देवी। यहाँ हूँ पार्किंग एरिया, 4 व्हीलर बड़ बड़ सब बाइक पार्किंग कर आराम से। जो मैंने भोजी करने देखते ये नंबर लिखाई, तो आराम से कॉल करके भोजीर सामान आउ चिकेन जहाँ कि ग्लोसरी आइटम सब एडवांस बुकिंग करेंगे। ये जो पिंडी रही पिंडी बुकिंग करेंगे। तो ये नंबर अच्छी स्क्रीनशॉट नहीं जातु। फास्ट आम जी वाटरफॉल, तो वाटरफॉल देखा तापर आम जी पिकनिक साइड को। वाटरफॉल को जावाई एमती ओल्लैक जावाई पड़ो। साउंड ए शुणी पारे कारण आज वो माइक लगेनी। माइक एक्चुअली करूँ मो माइक खराब हो गला कौन माइक जो लगौची आ कि ऑडियो साउंड ही आसुनी। तो माइक खोलदेली तो बहुत जोर नॉइज आसुव। अब शीत दिन बहुत कम पानी आसी। तो ये हूँ आमर गुंडिचाघाई वाटरफॉल देखु। भावुँ कि से जगह जा देखी पानी तो अतर बहुत कम आसी। भाई पत्थर जमी बहुत स्लिप कर मैंने वर्षा दिन में आप आसवे पूरा डर लगे जगह पानी पड़ता है। पत्थर पूरा चिकण होती ना, तो ये जाके पानी पड़ता है। तो जेहेतु शीत दिन वर्षा छाड़गला खरा दिन को तो आहरी शुखीज पानी। मोर गोटे दुटा भिड अच्छी देखिए मो कैंपिंग आसती वर्षा टाइम तो पूरा ये जगह जो अच्छी तो फुल टोटाल पानी पड़ता है। फुल टोटाल वाटरफॉल जस्ट साइड रे देखो गोटे लोहार ब्रिज अच्छी। से ब्रिज साइड रे आमर भोजी करने जगह अच्छी। आराम से आप भोजी करेंगे। से जा देखा केमती कौन व्यवस्था रही। सामने देखो गोटे वाच टावर अच्छी। से वाच टावर को ऊपर गले सामने वाटरफॉल भ्यू मजा नहीं पारे। तो ऊपर गोटे उठियो वाच टावर ऊपर को। भाई पिला आज कॉलेज पिला पूरा भरपूर सब पड़े आसुँच। 2-3टा बस आसुँच जुआड़ देव खाली लंबा लंबा डीएसएलआर नहीं फोटो उठार लगी पूरा खुशी हो। तो वाच टावर किसी यही प्रकार व्यू देखा। आम जो सेकेंड टाइम कैंपिंग आसलु तो एत जो वर्षा आम यही जगह कैंप करूँ। और ये जगह भी मैंने पानी भरीगला तो पूरा तौक नहीं गोटे ट्यूबवेल अच्छी। आमर सेपट लाइन गोटे ट्यूबवेल अच्छी। बहुत सारा एमती पिंडी रही। जोटा मुझे आसला बेले फास्ट देखी गोटे नंबर था। तो से नंबर आप कॉल करके आप पिंडी बुकिंग करेंगे। तो भाई जो अच्छा आम दुकान में तो से कंटाक्ट आपने कले आप आराम से पिंडी बुकिंग करेंगे। आईडी है यहाँ भाई ना भी लिखाई स्क्रीनशॉट नहीं जातु। आपको मुझे गुंडिचाघाई फुल टूर दे सारी। से भाई जो फोटो देखली तो आप जो मैंने आसुँच तो एडवांस बुकिंग करने पिंडी चाहते तो से कंटाक्ट करूँ आराम से आप बुकिंग करेंगे। आ जो मैंने मो वीडियो देखुं गुंडिचाघाई वाटरफॉल आसी ना तो आसतु यार मजा नियंतु भोजी करूँ। सो आज वीडियो को एंड करिए। वीडियो भल लगी लाइक कर दिया, सब्सक्राइब करा जमार भूलिए। तो खूब शीघ्र देखा ब्लॉग रे। जय जगन्नाथ, बाय।